हरे कृष्णा। खांसी जुकाम से राहत के लिए कैंडी बनाइए। तो इसके लिए अदरक को मैंने धो लिया है, फिर मैंने उसे गैस पे भून लिया है। उसको जब भूनने के बाद उसका अच्छे से पानी में रगड़ रगड़ के छिकला निकाल देने के बाद मेरी अदरक साफ हो गई। फिर मैंने उसके छोटे छोटे टुकड़े किए। अब ग्राइंडर में उसे डालकर पीस लीजिए। फिर एक तरफ कढ़ाई चढ़ाइए, थोड़ा सा उसमें देसी घी डालिए 1-2 चम्मच, और उसके बाद अदरक को उसमें भून लीजिए। एक तरफ आप गुड़ को कद्दूकस कर लीजिए, फिर गुड़ को उस अदरक में मिक्स करके अच्छे से पका लीजिए। जब तक कि कढ़ाई ना छोड़ने लगे तब तक उसे पकाइए। फिर उसे निकाल कर ठंडा कर लीजिए। एक तरफ शक्कर और हल्का पाउडर बना लीजिए, चीनी पाउडर। फिर उसमें गोलियों को छोटी छोटी गोलियां बनाइए। जब ठंडा हो जाए फिर उस चीनी में उसे लपेट ली। बहुत टेस्टी बनती है, खांसी जुकाम में बहुत फायदेमंद करता है, सभी को भाती है।